तुम भी अपने व्यू रॉकेट की तरफ यूज करना चाहते हो तो आओ बताता हूँ कैसे कर। तुम भी अपने वीडियोस के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हो तो मैं तुम लोगों को एक वेबसाइट का नाम बताऊंगा जहाँ से तुम अच्छे जो है साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते। तो उस वेबसाइट का नाम मैं तुम लोगों को पहले बताऊंगा, पर तुम लोग चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब और लाइक कर, फिर मैं तुम लोगों को बताता हूँ। तो उस वेबसाइट का नाम है mixit.com, जहाँ से तुम अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो जो भी तुम चाहो, जैसे कि क्लिक साउंड इफेक्ट, बॉटल कॉर्क साउंड इफेक्ट और भी बतेरो जो भी मोर, मतलब तुम लोग डाउनलोड कर सकते हो साउंड इफेक्ट। तो वहाँ चले जाओ और वहाँ से डाउनलोड कर लो। और अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई है तो मुझे और आइडियाज दो कमेंट में कि और कैसा कंटेंट तुम्हें चाहिए। अल्लाह हाफिज।